हेलो एवरीवन, मैं भीम IOTAFLOW से। ये कनेक्टर का पीसीबी है, आप देख पा रहे हैं। इसमें जब भी हमें ये चारों अलग अलग है, जब भी हमें इसमें डालना होता था, अगर हम ऐसे रखे थे ये हिल जाता था, तो इससे फिर हमें डालने में काफ़ी दिक्कत होता था और एक्स्ट्रा मोशन काफ़ी करना पड़ता था। एक मैंने एक्सपेरिमेंट किया, अभी दिखा रहा हूँ आपको। अब मैंने एक इसका फिक्चर बना दिया और जब भी हमें काम करना हो इसमें हम आसानी से डाल सकते हैं और सोल्डरिंग भी इजीली हो जाता है। इसका मैंने ये प्रोसेस भी लगा दिया और नीचे भी लगा दिया पीसीबी और 7 पिन वाले कनेक्टर ये पिक्चर में डाले। अगर 7 पिन से अगर ज़्यादा होगा तो ये इस पिक्चर में बैठेगा नहीं। इससे जो हमारा काफ़ी एक्स्ट्रा मोशन होता था वो कम हुआ है। थैंक यू।